भाई अभी जस्ट मैं अपने रूम से निकला। और मैं क्या देख रहा हूँ बाहर, क्या कि भाई साहब धूप तो निकली ही नहीं है। हैं? धूप तो निकली ही नहीं है आज। और इनफैक्ट कल रात को 2:45 3 बजे रात में बारिश हुई थी। देख रहे हो भैया कैसा सा मौसम है। अल्ट्रा वाइट करता हूँ, अब दिखेगा ज़्यादा भाई। मौसम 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 भाई कितना तगड़ा व्यू आ रहा है। एकदम सेक्सी सेक्सी लुक, कत्तई जहर। ओह धूप निकल गई, देख रहे हो मेरे बोलते ही धूप निकली। ये प्रभु थोड़ी देर और इंतज़ार नहीं था क्या आपको? ब्लॉग तो शूट कर लेने देते प्रभु जी। बाकी ये है अपनी वो जगह, ये वाली समझ गए होंगे लोग कौन है एकदम। हाँ, तो बाकी मेरे वापस जाते ही फिर से धूप चली गई गायब गायब यार। तो ऐसा सा कुछ भी हुआ, कल रात को बारिश हुई थी भैया। हम लखनऊ में हूँ मैं अभी, ये रहा अपना घर। हाँ चलो फ़ोटो शूट करते हैं थोड़ा सा। ये रखो तसला। देखो चावल निकल रहे हैं, देखो बाहर निकल लगाओ अरे लगाओ
वैसे फुल लोग भाई एकदम गर्म है, बहुत ज़्यादा गर्म है ये, देख रहे हो। बासमती 1847, देख रहे हो भैया। चावल में डिटेल तो है, बहुत ज़्यादा गर्म है भाई, जल रहा है एकदम। भैया रे, हाँ बाल देख रो भाई, चो पूरा खराब हो। S1 अपन बेसिकली S1 में थे। इस तरफ से कोई ट्रेन आ रही थी, इस तरफ से पता नहीं। वैसे यार एक बात बताऊं, घर पे किसी को नहीं पता कि मैं आ गया हूँ सामने घर, मतलब किसी को भी ये नहीं पता था कि मैं आ रहा है। ये जो सामने दिख रहा है जिस पे ये 2 टंकियाँ रखी हुई हैं, हाँ वही वाला है मेरा घर है। ये खड़ी अपनी ट्रेन। किसी को भी नहीं पता कि मैं
आ रहा हूँ और ये तक नहीं पता कि आ भी चुका हूँ। चलते हैं, सरप्राइज़ देते हैं सबसे पहले मम्मी को, देखते हैं क्या उनका रिएक्शन रहता है। बने रहना। ये कुछ ऐसी सी है ट्रेन, आधे 1 घंटे से खड़ी हुई है। सवारी और नहीं हुआ ड्राइवर लोग की गाड़ी है अरे भैया वो तो पहले उतारना। भाई हैं, अभी तो घर पहुँच गए। एकदम हाफ है, एकदम हाफ। क्या मेरा मोबाइल अभी वहीं पीछे गिर के टूट गया, ट्रेन पे चल रहा था गिर गया, पीछे बैठ पैनल टूट गया। गेट तो खुला है यार। देखो कौन है? अरे भाई क्या जी? सत्यम ये देख लो, मास्क भी हटा दिए। पापा पापा नहीं आए? तब तुम अकेले आए? हाँ, काहे? ये पीछे देखो पहले। अभी ये क्या? 1 मिनट वीडियो ऑन करता हूँ। पहले बताओ खुशी हुई कि नहीं? क्या है पीछे? अरे उसको छोड़ो यार, पहले नहीं, खुशी नहीं हुए। पापा कहाँ हैं? पापा वहीं तो निगोहा लखनऊ। तुम काहे अकेले आए? अंकल जी भेजे ट्रायल पे। तुम ट्रायल पे आए? क्या विचार है माते? रखो मोबाइल रखो। बताइए। रखो, दुपट्टा उपट्टा नहीं लिए। ले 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 भाग गया, भाग गया। भैया ताबड़तोड़ चेकिंग और चालान हो रहा है। देख लो, अभी एक कार वाले का भी चालान हो गया। देखते रहो। हे वाह, फोटो खींच लिया भैया, फोटो खींच गई। वाह भाई, अभी मेरे सामने एक बाइक का चालान हुआ, अभी एक कार का और चालान हो गया। देख रहे हो। ये आए अपन अरिहंत फार्मा, रूमा हॉस्पिटल के ठीक बगल वाले शॉप पे। बड़ा पैसा हो गया है रे भाई। गाड़ी वाले को रुकवा के पूछताछ कर रहे हैं कैसा लगा चालान हो गया है जो। भाई कितना तगड़ा व्यू आ रहा है, पेड़ का है नहीं। हाय कर दीजिए, थोड़ा पोस्ट दीजिए। हाँ तो भाई अभी अपन लौटे थे घर। भाई इसमें क्वालिटी एकदम तगड़ी लेवल की आती है, नेक्स्ट लेवल एकदम। भाई काफ़ी रात हो गई, मतलब शाम हो गई। बज रहा है ऑलमोस्ट 6:31। नॉइस कैंसलेशन मोड ऑन कर, एम्बिएंट नॉइस। और बताओ सब बढ़िया लड़की? क्या ली हो हाथ में? फ़ोन, और मैं लिया हूँ हाथ में चखना। और चखने को अपने क्या बोलते हैं, नाश्ता, कुकुर बिलार कुरकुरे चिप्स। तो फटाफट अपन घर पहुँचते हैं। देखा आप लोगों ने कैसे चालान हो गया साला हैं। बाइक वाले को मैं बना नहीं पाया क्योंकि मैं उस समय रोड क्रॉस कर रहा था। तो अपना यही सब सीन है। अभी धीरे धीरे घर की ओर। अल्ट्रा वाइट, हाँ ये सही है गुरु। ये बहन तुम कहाँ घूम रही हो यहाँ पे? अच्छा नहीं, ये बहन नहीं। कौन है ये बहन? घूर रही, आफत आ जाएगी, आफत। अरे चलो बहन, ये देखो कितनी शरारतें कर रहे हैं।
देखो कैसे घूर रही है यार ये। घर जाते मेरी कयामत आएगी गाइस, प्लीज सेव मी। अगर मैं ना रहा तो लगा देना इंस्टाग्राम यूट्यूब हर जगह हैशटैग रेस्ट इन पीस, हैशटैग जस्टिस फॉर ब्लॉगर ओम कृष्णा पांडे। इधर देख लो। तो अभी अपन कर चुके हैं अपनी, लौंडे लोग खेल रहे हैं पिंक एंड ब्लू कॉम्बिनेशन सन और स्काई आई मीन। सही, अपन धीरे धीरे घर को चल रहे हैं। तो भैया अभी सब लोग गए हुए हैं छत पे, बहन मम्मी सब। मैं भी जा रहा हूँ अब छत पे। भैया लास्ट दिन है प्रतापगढ़ का, फिर से 7 दिन के लिए आया था मैं प्रतापगढ़ अपने घर पे। ये खड़ी हैं दोनों, मेरे को पता था कहाँ पे होंगी। क्यों जी, क्या कर रही हो? ओह, वो घर बन गया भाई? कब बना? कलर भी हो गया उस पर। सही है, काफ़ी महीनों बाद छत पे आ रहा हूँ मैं। मैं सोचा यार आज आखिरी दिन है, कल फिर चला जाऊँगा। हाँ बेटा, तो भैया मैं सोचा आज आखिरी, कल सुबह तो चला ही जाऊँगा मैं। अबे कितना बढ़िया लग रहा हूँ यार, गोरा गोरा। नया कैमरा भी है ना, Vivo V40 Pro 5G जी क्या है भैया है। तो भैया कल आखिरी दिन है, चले जाएंगे। 7 दिन के लिए आए थे प्रतापगढ़ अपने घर पे, चले जाएंगे। सोचे इसलिए कि फैमिली के साथ थोड़ा बहुत टाइम स्पेंड कर लिया जाए। बहन मम्मी, चलो प्राइवेसी हटाओ, सब बंद करो। बाय बाय बाय। पिल्ली आई, इधर देख, क्या है? हैं? क्या है? आजा। 1 2 3 4 5, पांचवा ये रहा, ये भी देख रहा है। इसके पीछे एक और आ गई। ये 1 2 3 4 5, वो है उसकी मम्मा, मतलब इन सब की मम्मा। इसको भी अभी देखना, जैसे आवाज़ लगाऊंगा तो देखना क्या रिएक्शन आता है। इसको भी आजा। देखे कैसे तुरंत देखी पलट के भैया। ये बड़ी चंट है ये लड़की, जो स्कूबी के बगल है जो खड़ी है, यही छोटी वाली बड़ी चंट है। और सब तो भैया डरपोक हैं। सुनो, अभी चल रहे प्रतापगढ़ के डोमिनोज, उसके बाद चलेंगे स्टारबक्स, फिर उसके बाद चलेंगे प्रयागराज के स्टारबक्स में।